हेलो जी। बरसात में अपने सभी पेड़ पौधों को, चाहे वो इंडोर हो या आउटडोर, बाहर ज़रूर रखें। ये तो हम सभी जानते हैं कि बरसात में पेड़ पौधे बहुत जल्दी ग्रो करते हैं। इसका कारण है कि इस पानी में जिंक, कॉपर और मैग्नीशियम जैसे पोषक तत्व होते हैं, जो पौधों को स्वस्थ रखने और उनकी ग्रोथ में हेल्प करता है। ये पौधों को नाइट्रेट देता है, जिससे पौधा हरा भरा होता है। तो जैसे ही बरसात हो, अपने पौधों को अच्छे से नहलाएं और उनको स्वस्थ रखें, क्योंकि ये पानी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।